बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज मैं बना रही हूँ स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक। इसमें आइसक्रीम भी मैं डालूँगी और चॉकलेट सिरप भी, और साथ इसमें मैं जाम शीरी डालूँगी। और ये है कंडेंस मिल्क, ये भी इसमें हम शामिल करेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। यकीनन आपको ये पसंद आएगी। तो स्ट्रॉबेरी को मैंने फ्रीज़ करके रखा हुआ है, तो अब इसे हम बनाते हैं। और ये बहुत ही मज़े का बनता है और बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आती है मिल्क शेक। तो आप ये अपने घर में ज़रूर बनाइएगा। और इसमें ये मैं दूध डाल रही हूँ पैकेट का, तो आप फ्रेश भी डाल सकते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। सबसे पहले मैं ये स्ट्रॉबेरी को इसमें डालूँगी। स्ट्रॉबेरी को मैंने फ्रीज़ किया हुआ है, इसलिए मैं इसमें बर्फ़ नहीं डाल रही, क्यूब्स बर्फ़ के। तो अगर आप फ्रेश स्ट्रॉबेरी ले रहे हैं तो इसमें बर्फ़ के क्यूब भी ज़रूर डालिएगा। तो ये मैंने 1 पाव के करीब स्ट्रॉबेरी इसमें डाल दी है। अब इसमें हम डालेंगे दूध। मैं 2 गिलास बना रही हूँ तो उसके मुताबिक इसमें दूध डालूँगी। ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है क्योंकि इसमें आइसक्रीम भी है और इसमें ये मैं चॉकलेट सिरप डालूँगी। तो ये दोनों चीज़ें बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं। तो जो बच्चे ये स्ट्रॉबेरी नहीं खाते, कोई फल नहीं खाते, उस उनके लिए ये मिल्क शेक बहुत ही अच्छा है। इसमें मैंने स्ट्रॉबेरी शामिल किया है। आप इसी तरह सेब का और केले का भी मिल्क शेक बनाकर ऊपर आइसक्रीम और ये चॉकलेट सिरप डालकर आप उसे दे सकते हैं। तो इसमें 2 से 3 खाने के चम्मच मैंने ये कंडेंस मिल्क डाला है। अगर आपके पास कंडेंस मिल्क नहीं है तो इसमें चीनी 2 खाने के चम्मच और थोड़ा सा खुश्क दूध डाल दें और फिर इसको अच्छी तरह ब्लेंड कर लें। तो ये बहुत ही मज़े का बनता है। कंडेंस मिल्क डालने से इसका जायका बहुत अच्छा हो जाता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप दूध भी खुश्क डाल सकते हैं। तो ये बहुत ही मज़े का बनता है। और अगर ये भी नहीं है तो इसमें आप क्रीम भी शामिल कर सकते हैं, फ्रेश या पैकेट की। तो अब चलें, इसको मैंने ब्लेंड कर लिया है। मज़ेदार हमारा स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक तैयार हो गया है। अब इसे मैं 2 गिलासों में डाल लेती हूँ। कलर इसका बहुत ही प्यारा आया है। अब इसमें मैं शामिल करूँगी आइसक्रीम। थोड़ी थोड़ी दोनों गिलासों में मैं आइसक्रीम डाल दूँगी। ये मैंने फ्रीज़र से बाहर रखी हुई थी, थोड़ी सी मेल्ट हो गई है। तो अब गर्मी का मौसम आ रहा है और स्ट्रॉबेरी का सीज़न बहुत थोड़ा होता है। आप इसे बनाकर बच्चों को ज़रूर दीजिएगा, बच्चों को ये बहुत ही पसंद आएगा। आप इसे मेहमानों को भी आप दे सकते हैं। आइसक्रीम के ऊपर अब मैं डालूँगी चॉकलेट सिरप। चॉकलेट सिरप डालने से ये एक तो बच्चे शौक़ से पियेंगे और देखने में भी ये बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसके ऊपर मैं 1 गिलास के ऊपर मैंने आइसक्रीम के ऊपर चॉकलेट सिरप डाला है और दूसरे के ऊपर मैं डाल रही हूँ जाम शीरी। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप ये ट्राई करें तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा मिल्क शेक। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। ये मैंने रमज़ान से पहले की बना के रखी हुई थी, मेरे पास पहले की थी, तो आपके साथ शेयर नहीं कर सकी। तो मैंने कहा चले अब आपके साथ शेयर कर देती हूँ। स्ट्रॉबेरी का सीज़न है तो आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसके बाद जी ये शाम का टाइम है और मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ान और मुबारक का महीना बहुत अच्छी तरह गुज़र गया। अल्लाह ताला का शुक्र है और अल्लाह ताला हमारी इबादत को कबूल फ़रमाए, आमीन। और ये चीज़ें बची हुई थी कुछ, अभी समोसे वगैरह रोल वगैरह भी पड़े हुए हैं। तो मैंने कहा चलें अब ये पड़े पड़े ख़राब हो जाएंगे, तो अब चाय के साथ बच्चों को ये भी फ्राई करके दे देती हूँ ताकि ये भी फ्रीज़र में पड़े हुए ख़राब हो जाएंगे। ज़्यादा देर ये ऐसी चीज़ें अगर फ्रीज़र में रखें तो ख़राब हो जाती हैं, 1-2 माह ही चलते हैं। तो ये मैं बच्चों को दे रही हूँ। साथ मैंने ये पापड़ फ्राई कर लिए थे। तो पापड़ पता नहीं ये मैं फ्राई कर रही थी तो इनका कलर इस तरह क्यों हो गया, फ़ौरन ही इसका कलर गोल्डन गोल्डन हो गया। शायद ये आटे के बने हुए हैं। तो ये बबलू को चिप्स वगैरह बहुत ज़्यादा पसंद है, तो ये भी खा रहा था शौक़ से। तो
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ईद के दिन भी अच्छे सारे गुजर गए हैं। अब ढेर सारा काम करना है और मैंने कपड़े सर्दियों के निकालने हैं, रखने हैं और गर्मियों के निकालने हैं। और रमज़ान में ना इतना ज़्यादा टाइम नहीं था मिला कि ये मैं सारे काम करूँ, तो अब इंशाल्लाह वो करूँगी, तो साथ साथ आपके साथ शेयर भी करूँगी। और ये काफ़ी अरसे के बाद मैंने हाथों पे नेल पॉलिश लगाई थी। तो जब मैंने नेल पॉलिश ली थी ना, तो सबसे पहले ये नेल रिमूवर भी लिया था कि इसे फ़ौरन ही उतार दूंगी, ताकि नमाज भी पढ़नी है, तो नेल पॉलिश के साथ नमाज नहीं होती। तो ये मैं उतार रही थी, तो बहुत ही मुश्किल से मैंने ये उतारी है नेल पॉलिश। अब ये बाहर का आपको मंज़र दिखा रही हूँ, और आज मौसम बहुत ही अच्छा है, धूप बिल्कुल नहीं थी निकली और ऐसा लग रहा है कि जैसे बारिश हो गई। तो देखें अब बारिश होती है कि नहीं होती, अगर होगी तो आपके साथ शेयर करूँगी। मौसम बहुत ही अच्छा था, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी। तो सप्लाई का पानी आया हुआ था, मैंने मोटर चलाई। जैसे ही सप्लाई का पानी आता है तो मैं इस तरह पौधों को पानी देती हूँ और उनको अच्छी तरह नहला भी देती हूँ, क्योंकि जो मैं डोंगे के साथ पानी डालती हूँ ना, तो उसके साथ मैं इनको नहीं इस तरह करती। बस ये सप्लाई के पानी के साथ ना, पाइप के साथ अच्छी तरह इनको पानी भी देती हूँ और इनको नहला भी देती हूँ। एक दिन बाद सप्लाई का पानी आता है, तो ये मैं अब इनको अच्छी तरह नहला रही हूँ और पानी भी खूब अच्छी तरह इनको दे रही हूँ। ईद शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी गुजर गई है। अब जो घर के काम हैं वो करने हैं, और ईद के दिनों में इतनी अच्छी तरह सफाई भी नहीं मेरे से हो सकी थी, क्योंकि ईद में ना ज़रा इंसान ज़्यादा ही मसरूफ़ होता है और ज़्यादातर हमारा किचन में गुजरता है, मेहमानों का आना जाना भी होता है। तो अब घर की तरफ तवज्जो देंगे और ख़ूब अच्छी तरह घर की सफाई सुथराई करेंगे, और जो काम रहते थे हमारे रमज़ानुल मुबारक के महीने में, और फिर ईद आ गई, तो अब इंशाल्लाह वो करेंगे। तो अब मैंने सर्दियों के अपने सारे कपड़े निकाल कर रखे हुए हैं, तो उनको अब मैं समेटूंगी। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्या आपने भी सर्दियों के कपड़े रख दिए हैं और गर्मियों के निकाल लिए हैं। और मैंने तो अब पंखा भी चलाना शुरू कर दिया है, क्योंकि पिंडी में अचानक कभी सर्दी का मौसम हो जाता है, कभी गर्मी का, तो समझ ही नहीं आ रही थी कि कपड़े सर्दियों के रखें या ना रखें। तो अब जैसा कि ईद गुज़र गई है, तो मैंने कहा चले अब निकाल लेती हूँ, क्योंकि अब गर्मी का मौसम तो शुरू होना ही है, तो पहले ही कपड़े निकाल लूँ और सेट कर लूँ अलमारी में। और जो मेरे चैनल पे नए आने वाले हैं वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। और अगर आपको आज का व्लॉग मेरा पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब ये हो गया है टाइम कपड़े रखने का। मैं तमाम कपड़ों को तय करती हूँ और फिर इन्हें बैग में डालकर स्टोर रूम में रख दूँगी और अपनी गर्मियों के कपड़े निकालूंगी। मिलूँगी नए व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।